है क्या? हाँ तो कई बार लो। यही नहीं है। इसी मिशन कचड़े में मिलेगा। ये है सरकारी है तो सरकारी ही, लेकिन मारते सब है। मारिए खाइए, कोई समस्या नहीं है। बस ये जमीन इतनी है अरे ज़मीन बहुत है उधर भी तो तालाब। और सबका बीच कर लिया है। इतनी ही जमीन है सरकारी की इधर और आसपास में और है बगल में है, उधर है। सरकारी है तो है, सब सरकारी है। आप मारिए कोई दिक्कत नहीं है। मछली खाए मजा ना हो। शहरी एक मछली है जो मैंने खाई था। एक मछली यहाँ देखो कूद रहा है। अरे यहाँ देख लियो तो इसमें है। देख लेंगे बाद में ना। देखो है इसमें
है तो यार।